एवरीवन, मैं हूँ आदित्य। आप लोग देख रहे हैं टेक मास्टर। आज हम लोग बात करने वाले हैं इन दोनों एलईडी बल्ब के बारे में। आखिर हम लोग कैसे इसे रिपेयर कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग तो इसे फेंक देते हैं, अगर नहीं चले तो फेंक देते हैं, डायरेक्ट फेंक देते हैं। ये नहीं कि खुद से एक बार चेक कर लें यार हुआ क्या है इसमें। आज हम लोग वहीं देखने वाले कि आखिर होता क्या है इसमें ज़्यादातर केसेस में। तो मेरे पास एक है 9 वाट का, एक है देखिए ये 9 वाट का बॉल। देखिए यहाँ पे दिख रहा है 9 वाट। यार ये है कितने वाट का, ये 12 वाट का। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है ये 12 वोल्ट का है। नहीं वाट ही है यार, डब्ल्यू पे मिट गया है वाट। देखिए दिख रहा है यार, फोकस कर ले यार। देखिए दिख रहा है ना, क्रॉम्पटन का है। देखिए तो हम लोग इसको पहले ओपन कैसे करते हैं। ये स्क्रू ड्राइवर है, इसको हम लोग जस्ट ऐसे लेके हाथ में लेके ओपन करेंगे। ऐसे लेंगे, इस पे 2-3 बार जोर से, थोड़ा सा जोर से मारेंगे इसको साइड से, जिससे कि ये खुल जाए। ये खुल गया। अब इसको हम लोग चेक कैसे करेंगे कि इसमें आखिर हुआ क्या है। ज़्यादातर केसेस में तो बॉल फ्यूज़ हुआ रहता है। देखिए इसमें क्या होता है, मेरे पास देखिए इसमें लाइट है। बॉल कहाँ गया यार, कि ये जल रहा है। डायरेक्ट होल्डर में लगाइए इसको ऐसे, ये चिमटा है। देखिए मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, इसमें लग रहा है कोई एक बॉल फ्यूज़ होगा मे बी। अंदर से लग रहा है क्या हो गया, कुछ लोचा है जैसा लग रहा है। अच्छा तो देखिए बड़े वाले में हम लोग देख के इसको भी वैसे ही खोलना है। इसको मारना है 2-3 बार जोर से। अरे खुल गया। वाह यार, इसमें तो दम है, तभी तो ये सिंघम है। नहीं ये देखिए कैसे खुलता है। इसमें क्या क्या है उतना तो हम लोग नहीं खोलने वाले हैं। नॉर्मल में लोगों को इजी काम पसंद है, तो इसलिए हम लोग इजी वे में करेंगे जो कि बनने लायक हो। इससे हम बस बॉल चेक करेंगे, कोई बॉल अगर सही होगा। ये तो फ्यूज लग रहा है, देखिए एक यहाँ पे बॉल बस फ्यूज है। इसको हम लोग चेंज कर देंगे तो सही हो जाएगा। जिसको कुछ करना नहीं है हम लोगों को, इसको बस ऐसे निकालना है। ठीक है, अच्छा कौन सा था यार, भूल गया मैं भी। ये वाला था शायद, मे भी यही वाला था। यही वाला फ्यूज है बस। इसको निकालेंगे, इसको पीछे से देखिए हाथ बचा के, हाथ से नहीं तो कभी कभी लग जाता है हाथ पे ही। ये वाला था ना, सिंगल जो था वही वाला था। रिस्क यार। ऐसे हम लोग इसको देखिए, मैंने क्या कर दिया यहाँ पे, यहाँ का जो बॉल था उसको मैंने निकाल दिया के थ्रू। अब इसको शॉर्ट बस कर देना है। मेरे पास यहाँ पे सोल्डिंग है, देखिए यहाँ पे मैंने कर डाला, ये शॉर्ट हो गया। अब ये जल सकता है, मे बी जलना तो चाहिए।
क्या यार, ये हो चुका है हमारा काम। अब बस इसको चेक करना है। देखिए इसको चेक कैसे करेंगे, इसमें प्लगइन बस इसे कर देना है। देखिए ये ओके हो गया ना। हम लोग इसी चक्कर में न्यू बॉल जाके लेकर चले आते कि न्यू बॉल यूज़ करेंगे यार, तो ये तो फिर बेकार हो जाएगा ना। ये बनने लायक था तो बन गया ना, एक नहीं बना, इसमें भी कोई ज़्यादा फॉल्ट नहीं होगा मुझे नहीं लगता। अगर कोई चाहे तो क्या नहीं कर सकता है। ये तो नॉर्मल केस है, बस कोई बॉल बस चेक करना है, फिर इसको फिट कर देना है। अरे यार बैठ जा। देखिए अब ये बैठ गया। अब देखिए इसका लाइट ओके हो गया। ये इसमें क्या करना है, ये तो ज़्यादा लग रहा है फॉल्ट है इसमें। इसका नहीं पता चल रहा है क्या हुआ है इसमें, इस बॉल में। इसमें अंदर से कुछ फॉल्ट है, या तो ज़्यादा बॉल फ्यूज हो गया होगा। यहाँ से कुछ लोच है, इसमें ज़्यादा अमाउंट में बॉल फ्यूज हो गया है, इसलिए नहीं चल रहा। एक बन गया, ये तो जल रहा है ना यार। दो में से एक भी चलेगा तो मेरा पैसा वसूल हो जाएगा। चलिए ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद देखने के लिए।